वालेकुम। ये है हमारा इंडोर प्लांट जो कि बहुत ही प्यारा है। आप देख पा रहे हैं स्पाइडर प्लांट है। इसको मैंने 40 रुपीज़ का ख़रीदा था 4 साल के पहले, और आज भी ये इतने रुपए के प्लांट मुझे दे चुका है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। कम से कम इसमें से 100 से 150 पौधे मैंने उगा के लोगों को गिफ्ट किए और अपने घर में भी हर तरह से डेकोरेट किया है। तो इसकी केयर करना बहुत ही आसान है। इसको पानी भी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। आप महीने में 4-5 बार पानी डालें, खाद भी नहीं चाहिए होती है, और आपको इसी तरह हरा भरा देखने को मिलेगा। जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो आप भी ऐसे टिप्स को जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।